सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन जरूर दबा देना। ऐसा करने से आप मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकेंगे। हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, छींक को लेकर बहुत से अंधविश्वास प्रचलित है। छींक आने को शुभ भी माना जाता है और अशुभ भी। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप कहाँ और किस तरह से छींक रहे हैं। लेकिन यह सब बस एक अंधविश्वास है, बाकी कुछ भी नहीं। आइए जानते हैं हमें छींक क्यों आती है। अगर हम विज्ञान की माने तो छींक आना हमारी बॉडी का एक रिफ्लेक्स एक्शन है, जिसमें हमारे फेफड़ों में भरी हुई हवा तेजी के साथ हमारे नाक और मुंह में से बाहर निकलती है। छींक आने के वैज्ञानिक बहुत से कारण बताते हैं, जिनमें से कुछ इस प्रकार है। हमारे नाक में म्यूकस झिल्ली होती है। जब म्यूकस झिल्ली की नाड़ियों में सूजन आ जाती है तो उसमें खुजलाहट होने लगती है। इसी खुजलाहट के कारण हमें छींक आती है। कुछ लोगों को सर्दी जुकाम होने के कारण या फिर किसी तरह की एलर्जी होने के कारण भी छींक आ जाती है। कभी कभी हमारे नाक में धूल के कण चले जाते हैं, जिसके कारण नाक की झिल्ली में खुजली होने लगती है या फिर सूजन आ जाती है। इस धूल के कण को बाहर निकालने के लिए भी छींक आ जाती है। कभी कभी तेज प्रकाश के कारण आंख के रेटिना से मस्तिष्क को जाने वाली ऑप्टिक नाड़ी भी उत्तेजित हो जाती है, जिससे छींक आ जाती है। अगर हम इस बात को सीधे शब्दों में समझें तो म्यूकस झिल्ली की नाड़ियों में खुजली करने वाले पदार्थों को हवा के एक तेज झटके के साथ शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को हम छींक आना कहते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि छींक के दौरान बाहर निकलने वाली हवा का वेग 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक होता है। तभी तो आपने महसूस किया होगा कि छींक के दौरान हमारे शरीर में कंपन होने लगता है। साथ ही साथ शरीर में ताजगी और सिर में हल्कापन आ जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि हमें छींक क्यों आती है। आपके साथ कुछ भी बुरा नहीं होने वाला है। यह सिर्फ एक अंधविश्वास है जो लोगों द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में फैलाया जा रहा है। जब आपको छींक आएगी और लोग कहेंगे कि आपके साथ कुछ गलत होने वाला है, उसी समय आपको छींक आने का कारण बताते हुए लोगों की आंखों से इस अंधविश्वास का पर्दा हटाना है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करके अपने विचार कमेंट के द्वारा हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ लोगों की आंखों से अंधविश्वास का पर्दा हटाने के लिए इस वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थैंक यू।